ब्यावणी खातर आया नो ना पिस्तौल टांग के आया। अबे ओए, उसने मेरा सर फोड़ दिया, पकड़ उसे। तेरे क्या सर फोड़ दिया? हाँ पकड़ दिया। क्या बे, मेरा सर फोड़ के भगती है? अभी तुझे बताता हूँ। अरे पूरे धूम धड़ाके अब तुझे मैं इस गड्ढे में फेंकूंगा। तो घुंघरू टूटेंगे ना गर्दन टूटेंगी, सब भरे चौक में तेरे यार का